के इकदाम किया है वो गैर आइनी और गैर कानूनी है। प्रेसिडेंट भी कोई नहीं, और पंजाब में नहीं बल्कि किसी जगह भी इस चीज की मिसाल नहीं मिलती कि गवर्नर ने इस तरह का कोई गैर कानूनी और गैर आइनी काम किया हो। लेकिन हमें अफसोस इस बात का है कि मुल्क हमारा इस वक्त जिन हालात से गुजर रहा है, इन हालात में बजाय इसके कि हालात को दुरुस्त करने की कोशिश की जाए, हमारे मुखालफीन जो एक इम्पोर्टेड हुकूमत है वो हालात को मजीद बिगाड़ने की तरफ जा रही है, और जिस तरह उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है और जिस तरह एक इम्पोर्टेड हुकूमत के गैर आइनी और गैर कानूनी जो इकदाम हैं उनको इम्प्लीमेंट करवाया जा रहा है, मैं समझता हूं कि वो भी हर लिहाज से काबिल मजम्मत है। आज आपने देखा कि आज पंजाब असेंबली का इजलास हुआ, इजलास में मलक साहब तस्लीम मैं अर्ज कर रहा था कि आज असेंबली का इजलास हुआ और आपने देखा कि असेंबली के इजलास में उसकी अक्सरियत मौजूद थी और अपोजिशन के वही जो लोग हैं उनकी मौजूदगी में हमने जो है वो भी पेश की और गवर्नर के जो इकदाम हैं उनकी मजम्मत भी एक करारदाद के जरिए जनाब मियां असलम इकबाल साहब ने जो पेश की वो की गई। मैं समझता हूँ कि ये तमाम हालात जो हैं वो सोचे समझे मंसूबे के तहत पैदा किए जा रहे हैं और इस मुल्क को तबाही के दाने की तरफ ले के जाया जा रहा है। आज जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ या इस वक्त जो मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है उससे हटकर हुकूमत जो है वो अपना खेल खेलने में लगी हुई है। वो वजीर दाखिला जिसको आज इस्लामाबाद में होना चाहिए था, जो इस्लामाबाद में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा हुई, लेकिन वो एक आइनी और कानूनी हुकूमत को ख़त्म करने के लिए लाहौर में मौजूद है। और पिछले दो दिनों से जिस तरह वफाकी हुकूमत ने लाहौर पर यलगार की हुई है, मैं समझता हूँ कि ये हर लिहाज से काबिल मजम्मत है। मैं एक दफ़ा फिर इस बात को दोहराना चाहता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है उसके नज़दीक आइन और कानून की कोई हैसियत नहीं है। इससे पहले इसी पंजाब असेंबली में नून लीग के जो जिम्मेदार हैं उन्होंने डिप्टी स्पीकर को रसवाई का सामना कराया और अब एक दफ़ा फिर उन्होंने गवर्नर को एक ऐसी बंद गली में धकेल दिया है कि जहां मास वाय रसवाई के कोई दूसरी चीज़ नहीं है। मैं ये वाजे करना चाहता हूं कि आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं
وہ عمران خان صاحب کی قیادت میں متحد ہیں اور جو پارلیمنٹیرینز جو جن کی اکثریت ہے پنجاب اسمبلی میں وہ عمران خان صاحب کی قیادت میں متحد ہیں اور خان صاحب کے فیصلے پر لبیک کہیں گے جو بھی ہمارا قائد فیصلہ کرے گا انشاءاللہ تعالی پنجاب اسمبلی کے ارکین اس فیصلے کی تائید کریں گے اور ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اسمبلیاں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبران ہیں ایک اسمبلی نہیں اس جیسی درجنوں اسمبلیاں جو ہیں اپنے قائد کے حکم پر قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اور کسی کو اس بات کی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ شاید کسی وقت ہمارے جو اراکین ہیں کسی مسئلے کا شکار ہو جائیں ہم آج بھی اکثریت میں تھے انشاءاللہ تعالیٰ کل بھی اکثریت میں ہوں گے اور جب تک عمران خان صاحب چاہیں گے یہ حکومت چلے گی جب عمران خان صاحب حکم دیں گے تمام اراکین ان کے حکم پر لبیک کہیں گے عدالت کے پاس کیا اختیار ہے کہ وہ اسمبلی نہ توڑنے کا پہلے میاں صاحب میں بات کر رہا ہوں میاں صاحب بات کر لیں تو پھر اجازت شکریہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ جی دیکھیں کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر ایسا کبھی نہیں ہوا کہ جب اسمبلیاں چل رہی ہوں معاملات آگے کی طرف چل رہے ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس چیز کو دیکھیں کہ جس طرح فیڈرل حکومت کے آگے کی طرف دن جا رہے ہیں ویسے ویسے غریب عوام بری طرح مہنگائی کی دلدل میں پھنستی جا رہی ہے یہ پہلی بار ہی ہوا پاکستان کی تاریخ میں کہ ایک لیڈر نے اپنی ذات سے باہر نکل کر سوچا ہے عمران خان نے ہمیشہ اپنی ذات کو سائیڈ پر رکھتے ہوئے غریب عوام کے لیے سوچا ہے ایک مہینے بعد اس ملک کے پاس پیسے نہیں ہوں گے کہ وہ تنخواہیں بھی دے سکے یہ صرف اقتدار سے چمٹے ہوئے کیونکہ دنیا کے اندر کوئی بھی ادارہ چاہے آئی ایم ایف ہو چاہے ورلڈ بینک ہو چاہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو چاہے کوئی ڈونر ایجنسی ہو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے جو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ تھی وہ ساری کی ساری باہر چلی گئی پچھلے 7 ماہ کے دوران یہ بڑا الارمنگ ہے جو آپ کے سامنے فگر رکھ رہا ہوں پچھلے 7 ماہ کی فیڈرل حکومت کے دوران 6.5 لاکھ پاکستانی جو ڈاکٹر تھے انجینئر تھے سائنٹسٹ تھے سکل لیبر والے تھے سارے باہر چلے گئے کوئی پاکستان کے اندر نہیں رہنا چاہتا وجہ کیا ہے کہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ جب تک یہ حکومت مسلط رہے گی ہمارا فیوچر کوئی نہیں ہے اس ملک کے اندر ہمارا کوئی فیوچر نہیں ہے کیونکہ یہ وفاقی حکومت صرف اور صرف اقتدار اس لیے رکھا ہوا ہے کہ اپنے کیسز ختم کر لیں مجھے بتائیں آپ سب جو نوکری پیشہ لوگ ہیں پچھلے 7-8 ماہ میں وفاقی حکومت میں کیا ریلیف دیا آپ کو سوائے مہنگائی کے علاوہ ہر گھر کے اندر لڑائی جو ہے میاں بیوی کی لڑائی کروا دی انہوں نے آمدنی اتنی ہے اخراجات پہاڑ جتنے بڑے اندر لڑائی کروا دی ہے اس نے کوئی بچوں کی فیس نہیں دے سک رہا کوئی گھر کا کچن پورا نہیں کر سک رہا کوئی مکان کا کرایہ نہیں دے سک رہا کسی کی جیب میں پٹرول کے موٹر سائیکل کے لیے پیسے نہیں رہے کوئی دوائی نہیں لے سک رہا یہ سارے معاملات کیوں ہو رہے ہیں یہ ایک فورن ایجنڈا ہے میں نے اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا ہے یہ فورن ایجنڈا ہے اور فورن ایجنڈا کیا ہے کہ پاکستان کو ہمیشہ کشکول اس کے ہاتھ میں اور وہ مانگتا پھرے جب پاکستان 6% شرح نمو سے جی ڈی پی کی شرح سے ترقی کر رہا تھا تو کون سے ایسے حالات پیدا ہو گئے تھے کہ عمران خان کو ہٹانا ضروری تھا آج پاکستان کی گروتھ نفی میں چلی گئی منفی میں چلی گئی اور غریب آدمی 2 وقت کی روٹی سے عاجز آ گیا اگلی بات جو میں بتا کے جا رہا ہوں بجلی کا یونٹ 80 روپے فی یونٹ کرنے جا رہے ہیں یہ آج کی میری بات لکھ لیں یہاں پر لوگ موبتیاں اور دیے جلائیں گے اب بجلی کا تو کانسیپٹ ہی ختم ہو جائے گا
जिसका 2000 बिजली का बिल आता था उसका 8000 रुपया बिजली का बिल आया। और हम ये चाहते हैं, जिन्होंने अपनी जात से बालातर होकर सोचा है कि इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी तभी होगी जब इलेक्शन होंगे, और जब इलेक्शन होंगे हुकूमत आएगी फिर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी। तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए इलेक्शन का होना बहुत ज़रूरी है, ताकि अवाम मैंडेट दे और असम्बलियों में भेजें। इसीलिए हम असम्बली तहलील कर रहे थे, अपने इक्तदार की कुर्बानी हम इसलिए दे रहे हैं, दोनों असम्बलियाँ KPK और पंजाब। लेकिन गवर्नर ने रात को, गवर्नर पंजाब ने शब खून मारा है, एक शहनशाह की तरह झूठे आर्डर निकाल कर गलत आइन की तशरीह गलत करते हुए, और इस तरह अपने इख्तियार को इस्तेमाल किया जिस तरह कभी सदर ममलिकत 58(2) भी इस्तेमाल करते थे। असेंबली के अंदर जो करारदाद मंजूर की गई है, तरीके इस्तकार भी और तरीके मजम्मत भी, मजम्मती करारदाद जो पेश की गई है और जो मंजूर की गई है कि गवर्नर को इस असेंबली में बुलाया जाए, चीफ सेक्रेटरी को भी, और बुला के पूछा जाए कि आपने गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर जमहूरी अमल किया और आपने इस 12 करोड़ अवाम का इस्तकाक मंजरू किया, इसलिए हम कहते हैं कि गवर्नर को बुलाया जाए। और सारी वफाकी हुकूमत पिछले 15 दिन से साजिश करके पंजाब में बैठी है कि यहां पे साजिश की जाए। पहले 3 महीने हमजा ने हुकूमत की, अदलिया ने गैर कानूनी करार दिया, ये वजीर आला ही नहीं है, हमने नहीं कहा, ऑनरेबल कोर्ट ने कहा, और इसका सबका वजीर आला के तौर पर भी नाम नहीं लिखा जाएगा, ना इसकी तस्वीर कहीं पर लगेगी। लेकिन अंदर इकतदार की हवस नहीं जा रही, पैसे दे, और ऊपर बाप है नीचे बेटा है, कभी ताया है नीचे भाई है, एक खानदान लिमिटेड कंपनी बना के पाकिस्तान को चलाया जाता है, खानदान लिमिटेड, के उस खानदान के अंदर रहकर जो जमहूरी किसी का हक है वो सलब कर लिया जाए और अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक सूबे को चलाया जाए। इनका पाकिस्तान में ना रहना सहना है, ना जायदादें हैं, ना औलादे हैं, ना इलाज है, ना शॉपिंग है, ना कोई चीज नहीं है, इनका सब कुछ मुल्क से बाहर है। अगर इस मुल्क के अंदर इनका कुछ है तो एक हुक्मरानी का जज्बा है कि हम यहां पर आके हुक्मरानी करें, इसके अलावा कुछ नहीं है। आज पाकिस्तान जिन हालात में है, ये जरदारी और नवाज फैमिली, ये सारे इनके जो हवारी, ये पाकिस्तान के अंदर अपने पैसे ले हैं ना, जो बाहर जाके कहते हैं हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट करें, और कोई पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है। लोग पूछते हैं तुम्हारी इलादे मुल्क से बाहर कारोबार करें और हम मुल्क के अंदर करें इन्वेस्टमेंट आ गई, ये कैसा हो सकता है? अगर ये सिर्फ अपनी जायदादें जो इनकी बनी है पाकिस्तान के अंदर पैसे शिफ्ट कर लें तो मैं यकीन से कहता हूँ पाकिस्तानी दलदल से बाहर निकल सकता है। लेकिन इनके पेट में कौम का दर्द नहीं है, औलाद के केसों का और पैसों का दर्द है कि केस किस तरह से खत्म करने हैं और उनकी दौलत किस तरह से बढ़ानी है, ये इनके पेट में दर्द है। हम गवर्नर पंजाब के जो उन्होंने गैर आइनी इकदाम किया उसकी भरपूर मजम्मत भी करते हैं, और इसके साथ साथ असेंबली में जो हमने तरीके इस्तकाक आज पेश किया उसके हवाले से उनको असेंबली में भी बुलाएंगे। शुक्रिया। मैं अर्ज कर, एक सेकंड मेरी बात सुन लेना। देखिए बात ये है कि अभी हम बात कर रहे थे और जिस तरह मियाँ साहब कह रहे थे कि आज से 4-5 महीने पहले जिस तरह हमजा शहबाज के केस में अदालत ने इनके मुंह पर तमाचा मारा था, आज एक दफा फिर अदालत ने इनकी अदालत में इनकी रुसवाई हुई है और हुकूमत जो है उसको बहाल कर दिया है और गवर्नर का जो नोटिफिकेशन था उसको कालेदम करार दे दिया अदालत ने। ऐसा भी ये बताइएगा पंजाब ने जो बयान हल्फी जो जमा कराया उस पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को इत्मीनान में लिया गया? जी बिल्कुल, कोई फैसला जो है वो इमरान खान साहब को इत्मीनान में लिए बगैर नहीं किया जाता।
जी अभी फैसला आया है, जो डिटेल जजमेंट आएगी डिटेल जजमेंट देख लें इंशाल्लाह ताला। जी हम पहले कोर्ट का फैसला तो देख लेना, उसके मुताबिक हम अगला अपना अमल तय करेंगे। कोर्ट के फैसले को हम देखेंगे कि कोर्ट ने क्या हमें डायरेक्शन दी है, उसके मुताबिक उस चीज को आगे लेकर चलेंगे। हम अपने मौकफ, जो हमारी पार्टी का मौकफ पाकिस्तान तरीके इंसाफ का है कि हम जल्द से जल्द असम्बलियाँ तहलील करके इलेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं, जिसके लिए आज डेट रखी गई थी। अब हम ये देखेंगे कि कोर्ट ने हमें डायरेक्शन क्या दी है, फिर उसके बाद आइंदा का लाहे अमल बनाया जाएगा। थैंक यू जी, शुक्रिया।